पुरानी से पुरानी खांसी जो है 5 किलो आग के नीचे के पत्ते ले लो और 5 किलो के अंदर आप जो है ना लगभग 200 ग्राम फिटकरी ले लो, कौन सी भी ले लो। तो एक हांडी में पत्ते तोड़ तोड़ के थोड़ी थोड़ी फिटकरी कूट के बुरकाते रहो, तैसे ही लगा लो और कपन लगा के कपड़ा बे के मिट्टी कपड़ मिट्टी कर दो। अच्छा। और उसको नीचे ऊपर उपले में फूंक दो, सुबह वो काली काली राख मिलेगी। अच्छा। वो रगड़ के अपना शीशी में रख लो, थोड़ा थोड़ा, कोई पॉइजन उसमें रहेगा नहीं, आग तो किसी पॉइजन को छोड़ती ही नहीं। खुलखलिया खत्म। कैसे उसका यूज किससे इस्तेमाल किससे? 1-1 ग्राम शहद के साथ काट लो। 1-1 ग्राम शहद के साथ और गर्म पानी पी लो ऊपर से। अच्छा। दूध नहीं।